ये नमाज तरावी का मामला है ना जी। तो हुजूर ने एक दिन नमाज तरावी पढ़ाई तो बहुत सारे लोग आ गए अगले दिन। दूसरे दिन तरावी के लिए हुजूर बाहर आए, जमात कराई तो और ज्यादा लोग आ गए। तीसरे दिन जमात कराई तो चौथे दिन मस्जिद भर गई। हुजूर बाहर ही नहीं आए जमात कराने के लिए, लोग इंतजार करते रहे, हुजूर नहीं आए। अगले दिन हुजूर फजर में तशरीफ लाए तो फरमाया मुझे पता था तुम मेरा इंतजार कर रहे हो और तुम बहुत सारे आए हो, मुझे पता था। बेखबर हो जो गुलामों से, वो आका क्या है, मुझे पता था तुम आए हो। फरमाया मैं आया इसलिए नहीं कि कहीं ये 20 रखते तुम पर फर्ज ना कर दी जाए।